दुनिया के लिए ये सिर्फ 155 सीसी है, पर मेरे लिए ये एक बीस्ट है। चलो दिखाता हूँ क्यों। पूरा दिन की थकान और स्ट्रेस बस एक ही चीज खत्म कर सकती है। जब ये MT-15 स्टार्ट होती है ना, तो सारे टेंशन पीछे छूट जाते हैं। लोग पूछते हैं इतनी गर्मी में बाइक क्यों? मैं कहता हूँ कार में सुकून है, पर बाइक में जिंदगी। 7000 RPM के बाद जब इसका VVA खुलता है, तब पता चलता है क्यों इसे डार्क वॉरियर कहते हैं। हर मोड़ पे एक नई कहानी है, और मेरी कहानी का हीरो है ये मेरी MT-15। अगर आप भी एक राइडर हो तो दिल से एक लाइक ठोको। आज के लिए इतना ही, पर कल का वीडियो मिस मत करना, क्योंकि कुछ क्रेजी होने वाला है। तब तक के लिए चेक आउट माय अदर व्लॉग्स, और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं हूँ राणा और मिलते हैं अगले मोड़ में।